एक दिन दोपहर को अचानक बादल घिराए और ठंडी ठंडी बारिश शुरू हो गई। गोरू बतख तो मजे में था, उसके पंखों से पानी फिसलता जा रहा था। लेकिन पोपो गिलहरी पूरी तरह भीग गई। उसके बाल चिपक गए और दुम भारी हो गई। ओ नहीं, मुझे तो छुपना होगा, पोपो ने कहा और जल्दी से एक बड़ा पत्ता छाता बना लिया। लेकिन तेज हवा आई और उसका पत्ता उड़ गया। फटाक, पत्ता उड़ा और सीधे झाड़ी में जा गिरा। पोपो की आंखों में आंसू आ गए। अब क्या करूं? उसने उदास होकर कहा। गोरू ने देखा तो मुस्कुराया। रुको दोस्त, मैं हूं। वह भागा और कुछ बड़े पत्ते लेकर आया। धीरे धीरे उसने उन पत्तों को जोड़कर एक मजबूत छतरी बना दी। अब दोनों उसके नीचे आ गए। बारिश गिर रही थी, लेकिन अब कोई भीग नहीं रहा था। फिर क्या, दोनों छतरी के नीचे नाचते कूदते घर लौटे और रास्ते में गाना भी गाया। टप टप बारिश आई है, दोस्ती फिर मुस्काई है। सीख, सच्चे दोस्त बारिश में भी साथ निभाते हैं।